1890 में एक जॉन केलॉग्स नाम के डॉक्टर ने आटा गूंदा और उसे गलती से रात भर टेबल पर ही छोड़ दिया। अगले दिन उसने देखा कि आटे पर पपड़ी चिपक गई है, तो उसे फेंकने की जगह उसने उसे पका दिया और इस तरह शुरुआत हुई कॉर्नफ्लेक्स की। जब जॉन ने अपने पेशेंट्स को उसे खाने को दिया तो उन्हें ये बहुत ज्यादा पसंद आया और फिर थोड़ी और रेसिपी सुधारने के बाद 1906 में जॉन ने केलॉग्स कंपनी की शुरुआत की। इटली में एक ऐसा घर है जिससे अगर सुबह सुबह बाहर निकले तो सीधा ऊपर पहुंचेंगे। दरअसल इसे वर्ल्ड वॉर 1 में इटली के सैनिकों ने बनाया था। इसे बनाने के लिए वो अपनी कमर पे सामान रख के पहाड़ पर चढ़ते थे। इसी बीच दुश्मन उन पे गोलियों की बरसात करते रहते थे। आज अगर किसी को यहाँ तक पहुँचना है तो ऐसे स्टील के पुलों पर चलकर जाना पड़ेगा। अमेरिका में कोर्नेलियस नाम के आदमी ने एक रेस्टोरेंट के वेटर से कहा कि उसकी सब्जी में आलू बहुत ज्यादा मोटे हैं। जब वेटर ने ये बात शेफ को बताई तो उसने गुस्से में आलूओं को बहुत ज्यादा पतला काट दिया और उन्हें तेल में फ्राई कर दिया। ये रेसिपी कोर्नेलियस को बहुत ज्यादा पसंद आई और इस तरह पोटैटो चिप्स की शुरुआत हुई।